यह कहानी है दो दोस्तों की, रीना और ऋषि की, जो एक छोटे से गांव में रहते थे। गांव में उनकी दोस्ती बेहद गहरी थी। रोज वह साथ में खेलते थे, स्कूल जाते थे और एक दूसरे के साथ अपनी हर मुश्किल साझा करते थे। वे दोनों हमेशा साथ ही रहते थे। वह अपने गांव में बहुत ही खुश थे और वहाँ के लोग भी उन्हें बहुत पसंद करते थे। एक दिन गांव को भारी बारिश और तूफान का सामना करना पड़ा। बारिश के पानी ने गांव को बहुत नुकसान पहुंचाया। भारी बारिश के कारण गांव में बहुत जल निकासी हुई और सभी को परेशानी हुई। घरों की छतें गिर गई और बारिश के पानी ने सड़कों को लबालब भर दिया। गांव के लोग घबरा गए और परेशान हो गए। किसी को समझ नहीं आ रहा था कि इस प्राकृतिक आपदा का सामना कैसे किया जाए। रीना और ऋषि भी इस हालात को देखकर चिंतित थे। उनके मन में सवाल था कि वे गांव के लोगों की मदद कैसे करें। वे दोनों ने मिलकर निर्णय लिया कि वे अपने गांव वासियों की मदद करेंगे और जब सब साथ मिलकर एक दूसरे की मदद करेंगे तो जरूर समस्या हल हो जाएगी, क्योंकि एकता में बहुत ताकत होती है जो हर मुश्किल का सामना कर सकती है। रात के अंधेरे में रीना और ऋषि और लोगों के साथ मिलकर काम करना शुरू किया। वे लोगों को उनके घरों में सुरक्षित जगहों पर ले जा रहे थे, जहां वे सुरक्षित रह सकते थे। वे दीवारों को सहारा दे रहे थे, छतों को ठीक कर रहे थे और गांव के सड़कों को साफ कर रहे थे। घरों की टूटी छत सही कर रहे थे। दोनों ने दृढ़ निश्चय और सहायता से लोगों को प्रेरित किया और बाकी सभी गांववासी भी उनकी मदद करने लगे। सभी ने मिलकर काम किया और एक साथ मिलकर मुश्किलों को पार किया। कुछ समय में तूफान और बारिश भी रुक गए और मौसम साफ हो गया। सूरज फिर से निकला और सूरज की किरणों ने उन्हें एक नई उम्मीद दी और फिर से शुरुआत करने की उम्मीद दी। सभी ने मिलकर एक दूसरे के घरों को दोबारा बनाने में मदद की और साथ में खाना खाया और खुशियां बांटी। रीना और ऋषि की विश्वास और दोस्ती ने सबको एक साथ लाया और दिखाया कि अगर हम सहायता के लिए साथ मिलते हैं तो हर मुश्किलों को पार किया जा सकता है। विश्वास और दोस्ती हर मुश्किल को आसानी से झेल सकती है। इसलिए हमें जीवन में सभी की मदद करनी चाहिए और अच्छे दोस्त बनाने चाहिए जो हर मुश्किल में हमारा साथ दें, क्योंकि अच्छे दोस्त जीवन भर आपके साथ रहते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन दबाना न भूलें, जिससे नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।